हेलो हाय दोस्तों, ये देखो टायर प्रेस मशीन लाया हूँ ट्रैक्टर का बिट छुड़ाने वाला। अभी तो इसको बांधूँगा। राजकोट गुजरात से आई है। इसमें किट है इसका पूरा। देखिए क्या क्या इसमें है। झोरा में, अरे झोरा नहीं बोरा। ये पाइप है, प्रेशर है, मशीन दबाने वाला। ये सब चारों चक्का है, कनेक्टर है, ये उसका वाल है और एक गेयर है कि दोस्तों ये सिलेंडर है हाई क्वालिटी का। देखिए सिलेंडर, अब ये सिलेंडर लगेगा, उसके साथ पूरा किट मिला है। ये देखो प्रेस मशीन मेरी चालू तैयार हो गई भैया। ट्रैक्टर JCB और सब टायर दबेगा इसी से। कनेक्टर है, ये देखो। ट्रैक्टर JCB कोई भी टायर हो दबा देगा, क्या बिट छुड़ा देगा।